ऐसा मौसम बेहतर है ये लोगों के अलावा और कौन बता सकता था। इसीलिए चारों देवता विजयनगर आए। मौसम में मौसम है गर्मी का पाई पाई जोड़ के। सुना तुम लोगों ने, विजयनगर वासी कितना चाहते हैं मुझे। एक के कहने से क्या होता है भैया। ये तो सही कहा सेठ। देखो तो गर्मी में खूब आम होते हैं, जिससे मुझे बहुत मुनाफा होता है। फैसला हो चुका था। विजयनगर वासियों को अग्निदेव के सहारे छोड़कर बाकी भाइयों ने विदा ली। हाय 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 हाय, कितनी गर्मी है पाई पाई जोड़ के। लगता है आग बरस रही है। अरे मेरे सारे आम सूख कर तो खराब हो गए। इस बार की गर्मी ने तो मेरा बहुत नुकसान कर दिया। हाय गर्मी, पानी, कोई पानी पिला दो। ये गर्मी है या बला, कब टलेगी।